आज हम एक कहानी सुनी हमारी नानी अम्मा हमें अक्सर ये कहानी सुनाया करती थी एक नेक बादशाह की कहानी जिसकी आदत थी कि वो सुबह उठ के बहुत ही अच्छे अंदाज में और तलफ़स के साथ कुरान की तलावत किया करता था और एक एक आयत को समझ के पढ़ा करता था आज उसके सामने सरेआल इमरान की आयत नंबर 26 मौजूद जहाँ से इस कहानी का आगाज होता है और बिल्लाम बिस्मिल्लामिला तिलमल्क मंतशा व तंज़िलमल का मंतशा कह दो कि वो अल्लाह ही है कि जिसके पास तमाम मुल्कों की बादशाह मौजूद है वो जिसे चाहता है मुल्क की बादशाह अदा कर देता है और जिससे चाहता है मुल्क की बादशाहत छीन लेता है इस आयत का पढ़ना था कि बादशाह के दिल के अंदर एक इंसानी ख्याल आया कि या मुझे तेरी बादशाहत पर मुझे तेरी कुदरत पर पूरा यकीन है लेकिन मैं देखना चाहता हूँ कि मैं इतनी बड़ी मुमकिलत का बादशाह किस तरह से तू तो एक सेकंड के अंदर मेरी बादशाह छीन सकता है जबकि इंसानी ख्याल के तौर पे एक इंसानी फितरत है एक बादशाहत को छीनने के लिए कई कई सालों की सालसियाँ मौजूद होती हैं फौजें आती हैं लड़ाई होती है तब जाके बादशाह छीनी जा सकती है लेकिन तो किस तरह से मुझे एक लम्हे के अंदर मेरी बादशाह छीन सकता है मुझे यकीन है कि तू तो मेरी बादशाह छीन सकता है लेकिन मैं देखना चाहता हूँ इस ख्याल का आना था कि उसने अपने सामने बालकोनी में एक नहायत ही खूबसूरत परिंदा देखा जो पहले उसने अपनी ममकलियत में कहीं नहीं देखा था बादशाह ने उसको कैद करना चाहा, और उसको कैद करने के घर से उठा और उसको पकड़ लिया परिंदे के अंदर इतनी ताकत आ गई कि वो बादशाह को अपने साथ उड़ाकर कहीं दूर ब्याबान में ले गया और वहां जाके बादशाह को फेंक दिया अब बादशाह वहां पर तन्हा था ना कुछ खाने के लिए ना कुछ पीने के लिए तीन चार दिन इसी तरह से गुजर गए बादशाह को एक चरवाहा मिला बादशाह ने चरवाहे से कहा कि मैं बादशाह हूं मुझे कुछ खाने के लिए दो चरवाहे ने बादशाह को ऊपर से नीचे देखा और उसका मजाक उड़ाया और उसको कहा कि तुम मजाक अच्छा कर लेते हो तुम बादशाह ऐसे ठीक है तुमने बादशाहों का लिबास चोरी करके पहना हुआ है लेकिन बादशाह ऐसे नहीं होते अब बादशाह समझ चुका था अल्लाह ताला ने मेरी बादशाहत मुझसे छीन ली क्योंकि अब मैं एक चरवाहे की नज़र में भी मांगने वाला और एक चोर हो बादशाह क्योंकि अल्लाह का नेक बंदा था उसने इस पर सब्र किया और अल्लाह के इस फैसले को कबूल किया क्योंकि बादशाह ने खुद इस चीज़ की जो है वो अल्लाह से इल्तजा की थी मांगा था और उसे समझ आ गई थी कि अल्लाह ने मुझे एक सबक दिया हम जैसे होते हैं तो मेरे ख़्याल से रोना पीटना और वावे करना शुरू कर देते हैं अल्लाह मेरे साथ क्या हो गया मुझे माफ़ कर दे ये वो लेकिन बादशाह ने सब्र किया कि अब अल्लाह ही है जो रास्ते आगे से खोलेगा और मुझे मेरे सवाल का जवाब देगा बादशाह चरवाहे के साथ रहना शुरू कर दिया एक दिन चरवाहा उस मंगलत की शहर हुकूमत में गया बादशाह भी उसके साथ था यह मुमकिलत इस बादशाह की ममकिलत से बहुत दूर कहीं पे थी अब ये गली से जा रहे हैं और उस ममकिलत की बादशाह की एक बेटी थी वो भी बहुत अच्छी कुरान की तलावत करती थी और उसने अपने शहर में ये ऐलान कर दिया था कि जो भी मेरी तलफ़ में गलती निकालेगा कुरान में पढ़ते हुए तलफ़ में कोई गलती निकालेगा मैं उससे शादी कर लूँगी अब वो कुरान पढ़ रही थी बादशाह का गुज़र हुआ और उसने कहीं पे गलती की तो बादशाह ने उसको टोक दिया वो मलका बहुत हैरान थी उसने दोबारा वो लफ्ज़ पढ़ा बादशाह ने फिर उसको टोक दिया शहजादी बहुत परेशान थी कि आज तक मेरी किसी ने गलती नहीं निकाली यह कौन शख्स है जो मेरी गलती निकाल रहा है शहजादी ने अपने वालिद साहब के सामने यानी कि उस मुमकिल के बादशाह के सामने यह रख दिया कि मैंने इसी शख्स से शादी करनी अब बादशाह ने जब उसे देखा कि ये तो फकीर और गंदे और आलूदा कपड़े पहन के जो है फिर रहा है इससे तो मैं तुम्हारी शादी नहीं करवा सकता बहरहाल बादशाह ने शहजादी की पुर उसराज पे शहजादी को और उस फकीर बादशाह को शादी करके मुलक से बाहर निकाल दिया अब ये दोनों खुले आसमान के तले किसी दरख्त के नीचे बैठे थे और बादशाह ने तब अप अपनी मलका को जो कि शहज़ादी थी और अब बादशाह की बेगम थी उसे उस उस बताया कि इस इस तरह से मेरे दिल में ये ख्याल आया था और अल्लाह ताला ने मुझे आज खुले आसमान के तले रख दिया है इतना ही कहना था कि बादशाह के सामने वही खूबसूरत परिंदा दोबारा से मौजूद था बादशाह बहुत हैरान कि इसी परिंदे की वजह से आज मैं यहाँ पर और दोबारा यही परिंदा मेरे सामने मौजूद है वो परिंदा ज़मीन की खुदाई करना शुरू कर दिया और जब ज़मीन की खुदाई हुई तो वहाँ पर एक बहुत ही बड़ा खजाना मौजूद था बादशाह ने वो ख़जाना निकाला और उस जंगल और ब्याबान के अंदर एक बहुत ही आलीशान महल बनाया जिसका चर्चा इर्द गिर्द की रियासतों में और दूर दराज दुर की मुनकलतों में फैल चुका था बादशाह ने तमाम मुल्कों को दावतें आम दी कि तमाम बादशाह इस दावत में शरीक होंगे इसमें उस के वालिद साहब भी मौजूद थे और इस बादशाह के वजीर इसे ढूंढते हुए यहाँ पर आ गए और अब ये बादशाह तीन मुमकलत का सरबरा बन चुका था इस बादशाह को अल्लाह ताला ने तीन ममकतें तीन बादशाहतें अदा कर दी तो मेरे अजीज़ दोस्तों इस कहानी से हमें यह सबक मिलता है कि तमाम इज्जतें और तमाम जिलेतें तमाम अरूज और तमाम जवाल ये अल्लाह ताला की तरफ से आते हैं अगर हम अरूज में हैं तो हमें आजी इख्तियार करनी चाहिए और अगर हमें कोई परेशानी और मुसीबत आ जाती है तो हमें इस बात का यकीन रखना चाहिए कि अल्लाह ही है जो हर चीज़ पर कािर है और वो किसी भी सूरत हाल के अंदर से हमें निकाल सकता है उसके पास ये कुदरत मौजूद है कि वो कुन कहे और हमारी तमाम मुश्किल हल हो जाएं। हमारे करने का काम सिर्फ सब्र है हमें वावेला और रोना पीटना और चीखना नहीं चाहिए हमें सिर्फ़ सबर करना चाहिए और अल्लाह ताला पे यकीन रखना चाहिए अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और मुझे अपने ऊपर कामल यकीन रखने की तोफ़ी कदा फरमाए आमीन सुमामी